जो भी इस चैनल पे नए हैं प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना और घंटे को मंदिर का घंटा समझ के दबा देना। तू साले बाउली पूछ हो गया है क्या? तो चुप साली कमीनी, तुझे मालूम है मुझे गुटखा कितना पसंद है। लेकिन गुटखा बिमल तो अपना अजय भाई खाते हैं। लेकिन मुझे बिमल पसंद है। साले तुझे बिमल खाना था तो मुझसे शादी क्यों की? क्योंकि तेरा बहुत बड़ा बिमल का दुकान है। अगर तुझसे शादी कर लेता हूँ तो फ्री में बिमल खाऊंगा। तो इतना बड़ा चर्सी है ये मुझे पहले ही समझ जाना चाहिए था। मुझे तेरे चेहरे पहले से ही टट्टी जैसी लगता था, लेकिन तूने आज ये साबित भी कर दिया। मैंने 3 दिन से बिमल नहीं खाया और मुझे बहुत मन कर रहा है। आज मैं 3 पैकेट गुटखा खाऊंगा और जुबा केसरी बोलूं। अगर तुझे भी खाना हो तो बोल देना, मैं तुम्हें भी दूंगा, लेकिन जुबा केसरी बोलना पड़ेगा, नहीं तो। साले नहीं तो क्या? फिर मैं तुम्हें कभी बिमल नहीं दूंगा। जुबा केसरी। जुबा केसरी।